हेलो तो बढ़िया नमस्कार आपको छोटे ब्लॉग पुराना तो आप भी देखना चाहिए वसुधरा जो कि बद्रीनाथ पर 8 किलोमीटर पैदल और हम अभी ये यात्रा पूरी कर ली सोच बोल के स्वजरोहणी और चना मुश्किल समारोह हम पार्टी हम चाल करके वो सामने जो पहाड़ देख सकते आप और आप अब देख सकते बड़े बड़े पहाड़ थी और छोटी खुली छोटी वसुधरा ये बड़ी वसुधरा देखो ये आते लोग यहाँ बीच में